नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारे साथ झाझा डिजिटल न्यूज़। आज जिस तरीके से हर शनिवार को भले भरते ही मानव सेवा संघ के बैनर तले में गरीबों के बीच पका हुआ भोजन वितरण किया जाता है, आज भी सारा सामग्री का व्यवस्था स्वर्गीय शांति देवी की 39वें पुण्यतिथि के अवसर पर उनके पुत्र मनोज कुमार विश्वकर्मा जी के द्वारा आज खाने का भोजन का सारा व्यवस्था किया गया। वहीं अपने पिताजी की स्वास्थ्य ठीक होने के कारण लदाख्तर भवन का टाइपराइटर दोनों भाइयों ने गरीबों के बीच आज भोजन की सामग्री वितरण किए और दुआएं भी करवाई। आज का क्या क्या कार्यक्रम हुआ? आज शनिवार का दिन था और सालों भर हर शनिवार को गरीबों के बीच में बना हुआ भोजन खिचड़ी की व्यवस्था होती, लेकिन आज दुर्गा पूजा के सप्तमी रहने के कारण शाम में माँ दुर्गा का पट खुलेगी तो खिचड़ी का भोग लगेगा, इसलिए आज भात और सब्जी की व्यवस्था की गई। आज मनोज विश्वकर्मा जो मानव सेवा का मेंबर भी है, उनका माँ स्वर्गीय शांति देवी का 39वां पुण्यतिथि था, तो आज सारा सामग्री का व्यवस्था मनोज विश्वकर्मा के द्वारा ही किया गया और मानव सेवा संघ के सदस्यों ने भी भगवान से कामना की है कि उनकी माँ को आज सच्ची श्रद्धांजलि दी।